गुरुजी, हम बात करेंगे हिचकी की समस्या के बारे में। थोड़ी बहुत हिचकी आना एक आम बात है, लेकिन बहुत से लोग होते हैं जिनको बहुत एक लंबे समय तक हिचकी आती रहती है। तो क्या गुरुजी ये भी एक रोग की श्रेणी में आता है? अगर हाँ तो उपचार भी दें। देखिए बेटा, 2-4 हिचकियाँ आके बंद हो जाए उससे कोई नुकसान नहीं है। जी। परंतु जिसको परमानेंट आती रहती है, ना खा सकता है, ना पी सकता है, ना सो सकता है, उसमें परेशानी है। जी। इसका उपचार बहुत आसान है। आप सौंठ ले लें 1 ग्राम पीस करके पाउडर, जी। उसमें आधा ग्राम आप सेला मिश्री पीस के मिला दें। आप चुटकी भर लेके और नाक से सूंघ लो, आपकी हिचकी बंद हो गई। 1 सेकंड नहीं लगेगा। जी। परंतु ये क्रिया आपको हर घंटे 1.5 घंटे बाद करते रहना 3 दिन तक। जिसकी पुरानी हिचकी है, जिसको हफ्ता 10 दिन की है, उसको तो 1 ही दिन में आराम हो जाता है। और सौंठ आपको नहीं मिल रही है या सेला मिश्री नहीं मिल रही है, तो मोर के पंख का जो अंदर चंद्रमा होता है, उस चंद्रमा को काट के उसकी राख बना लें। राख कम से कम 1 ग्राम होनी चाहिए। फिर उसमें 1 ग्राम सौंठ मिला दें, 2 ग्राम हो गई। अब इसको शहद में मिला के चटा दें, हिचकी बंद हो गई। अब चाटने के बाद हिचकी बंद हो गया, दोबारा लगती है दोबारा आप कर लो, या दोबारा नहीं लगते तो फिर जरूरत नहीं है। परंतु इसमें गर्म मसाले, ठंडी चीज़ें, बासी खाना, बेटाइमा खाना, इस पर परहेज रखना, नहीं तो फिर आपको दोबारा ये बीमारी हो सकती है। हिचकी एक पाचन शक्ति में से ही इफेक्शन है कि जब आपका खाना पचने लगता है और पचता नहीं है ढंग से, तो हिचकी लग जाती है। और ये हिचकी फिर आप चलते फिरते खाते पीते चलती रहती है, रुकती नहीं है। और जब हिचकी में कुछ खाते हैं आप तो गले में अटकती भी है। परंतु यदि आप सेला मिश्री और सौंठ के अनुसार रहते तो भी हिचकी रुक जाती है। और मोर के पंख का चंद्रमा जला के राख बना के और सौंठ मिला के साथ में मिला के चाटते तो हिचकी बंद हो